साथ निलोफर अंसारी और आप देख रहे हैं V9 न्यूज। V9 न्यूज पर हम आपको दिखाएंगे देश की हर बड़ी खबर। तो चलिए रुख करते हैं आज की बड़ी खबर की ओर। सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हो रहा है जो शाहपुरा उपजिला अस्पताल का है, जिसमें हड्डी रोग विशेषज्ञ के कमरे से अजीबोगरीब आवाज आने पर अस्पताल प्रशासन को सूचना दी गई, जिस पर प्रशासन ने कमरे को खुलवाकर देखा तो उसमें एक कुत्ता निकलकर बाहर जाता हुआ दिखाई दे रहा है। आखिरकार अस्पताल प्रशासन क्यों लापरवाही पर लापरवाही कर रहा है? कुछ दिन पूर्व भी डॉक्टर की कुर्सी पर एक कुत्ता बैठे हुए का एक वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हुआ था। इसके बावजूद भी अस्पताल प्रशासन ध्यान नहीं दे रहा है। कहीं यही कुत्ता कोई बड़ी घटना को अंजाम न दे दे। हमारे V9 न्यूज की खबरों को देखने के लिए चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना व बेल आइकन को दबाना ना भूलें। नमस्कार।